सफिया बेगम, तुमसे बहुत खौफ सदा शर्मिंदा हूँ। तुम हमेशा की तरह जीत गई, मैं हार गया। साबित हो गया कि तुम मुझसे ज्यादा जहां दीदा, मगर ये मर्द कमबख्त भले से बूढ़ा क्यों ना हो जाए, अपनी अक्ल कामिल पे नाज कभी भी कम नहीं करता, मगर मेरा नाज आज खत्म हुआ चाहता है। मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी। आज मुझे अकेले होने का एहसास शिद्दत से हुआ है। आज अगर तुम होती तो शायद को जबरदस्ती यहां से ले आती, उसकी एक न सुनती, और शाहना को तो तुम छोड़ती ही नहीं। औरत थी के रंगों की गठरी, कभी एक रंगा था वो आंखों को खीरा कर ही नहीं चुका होता कि दूसरा आ जाता, पर वो रंग कौस कजा से हसीन नहीं थे, तारीख थे, स्याह थे, और हर रंग पहले रंग से ज्यादा स्याही लिए होता। अगर कोई भूले भटके शोख रंग आ जाता वो तो न्यू सा इंसान हो जाता, फिर से आंखों को चुपके चुंदिया देने वाला। न जाने तुम ये रंग कैसे देख लेती थी। तुमने देखा तानिया कितनी बदल गई है, कुछ कुछ छींटे उसकी जात पे भी पड़े, और मेरे खानदान ने मुझे किस तरह धोखा दिया उसका अंदाजा मुझसे पहले शायद तुम्हें हो चुका था। नाना जान। हाँ। कैसे आना हुआ, बैठो। शर्फू कुछ खाने के लिए दो। नाना जान आप मेरी तरफ क्यों नहीं देख रहे? बेटा हुआ यूं है कि झूठ तुमने बोला है और नजरें मैं तुमसे नहीं मिला पा रहा। नाना जान मैंने झूठ अपना घर बचाने के लिए बोला, आपने तो सिखाया रिश्ता निभाना, वही निभा रही हूँ। अभी बिना मेरा नाम लेके मत छुपो, मैंने तो तुम्हें नहीं कहा था तुम हमसे सारे रिश्ते तोड़ दो और दूसरे रिश्ते निभाओ, और किस तरह रिश्ते को बचाने के लिए झूठ पे झूठ बोला जाए, मैंने तो नहीं कहा था। चलो कोई रिश्ता ना झूठ था, झूठ झूठ। और उस शादी पे तुम खुश थी जहां तुम्हारा शौहर ही तुम्हारा नहीं, या फिर तुम उस घर की शान और शौकत ताकत चकाचौंध में इस तरह खो गई थी कि तुम्हें कुछ दिखाई नहीं दिया। तो दौलत हासिल करने में क्या बुरी बात है, मुझे तो इसमें कुछ गलत नजर नहीं आता, और ये दौलत तो खुद चलकर मेरे पास आई है ना। तो अब तुम खुशियों का हिसाब दौलत से कर दी। अच्छा, और वो सब कुछ जो तुमने पढ़ा था, वो इल्म, वो सोच, वो सब कहाँ गई? और ये झूठ फरेब दौलत का खुमार, ये सब कहाँ से आया, ये सब किसने सिखाया? मेरी तरबियत तो ये न थी।